Hi guys, welcome to today's class. Once my teacher told me, if you are very good with numericals, like you find numericals interesting and easier, then definitely theory part is always going to be easier for you. And this applies to all of us. Sometimes we see like kids, students struggling with numericals, they find numericals difficult. But trust me, from my side, I always find numericals, you know, interesting and easier. And this numericals are like a scoring part of the chapter. Like if we take any exam, any entrance exam, engineering exam or medical exam, you will find numericals from physics. And if you're not, you know, if you don't scare of them, you just like them, you just, you know, love solving numericals, then you will always score good marks. So, अगर जिसे भी ये न्यूमेरिकल्स टफ लगते हैं आज उनके लिए ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है बिकॉज आज मैं आपके चैप्टर ग्रेविटेशन फर्स्ट के सारे न्यूमेरिकल्स हम वन बाय वन कैटेगराइज करके पढ़ेंगे बट जितने भी न्यूमेरिकल्स आज सॉल्व करेंगे यू आर गोइंग टू लव दोज न्यूमेरिकल्स सो लेट्स स्टार्ट बिफोर वी मूव अहेड वी नीड टू अंडरस्टैंड द टर्म्स रिलेटेड टू this chapter called gravitation okay our chapter the first chapter iteration we have to finish all the terms first so in this chapter three things are very important like the newton's equations of motion three newton's equations of motion and those are the first one you know the v equal to u plus at the second one s equal to ut plus half at square v square equal to u square plus 2as similarly gravitational force newton's gravitational force here this gravitational force comes from the newton's law of gravitation so g m1 m2 upon r square similarly acceleration due to gravity g m upon r square weight equal to f equal to mg abhi aapko lag raha hoga itna kuch kaise yaad rakhenge aur kya iska matlab kya hota hai jo terms hai isme jo variables hai unka matlab kya hai don't worry we'll talk about them one by one and we are going to make numericals today you know as loving as possible and easy for us for all of us okay so let's start so here v is final velocity velocity is always given in meter per second listen me very carefully u as initial velocity and is also taken as meter per second let's take an example suppose a box suppose a ball is here suppose a ball is at rest if I kick it from this side it goes from this place to this place so we can see here there is some change in velocity right kuch velocity mein change aaya to jo initial tha jo rest tha that will be initial velocity aur jo is place tak pahunchne mein jis speed se pahuncha jis velocity se ye pahuncha yahan pe to we'll call it final velocity clear hai now डिस्टेंस कवर्ड इन मीटर तो ये जो डिस्टेंस इस पोजिशन से इस पोजिशन के बीच का जो डिस्टेंस कवर्ड होगा दैट विल बी टेकन एज एस क्लियर है नॉट टाइम टेकन हाउ मच टाइम इट टुक टू रीच फ्रॉम दिस पोजिशन टू दिस पोजिशन हाउ मच टाइम इट हैज टेकन ओके फोर्स हाउ मच फोर्स वॉज अप्लाइड बाई मी okay how much force was applied by me on this ball so it moved from this place easy weight ye hum discuss karenge aage aake theek hai weight kya hota hai basically jab bhi aap weight measurement aap jate ho aap bolte ho mera weight kitna hai to aap bolte ho 50 kg that is not actually weight right that is your mass to mass hota hai wo aur usi ko hi jab hum under the we measure it under the acceleration gravity right That becomes weight. We'll talk about it in the upcoming videos. Now, G is universal gravitational constant. ये important है, ये समझना जरूरी है. इसका value क्या होता है? 6.67 into 10 to the power 11. Okay? You have learned all of this, so आपको ये terms में दिक्कत नहीं आएगा. आपको easy लगेगा, ठीक है? Now, mass in kg, acceleration meter per second square, and G is acceleration due to gravity meter per second. Same units. Just remember same units. So, यहां पे आपको एक ट्रिक मैंने दी थी ये कैसे याद रखना है 10 टू पावर माइनस 11 कैसे आएगा कि ग्रेविटेशन अगर आप वर्ड लिखते हो ग्रेविटेशन ग्रेविटेशन तो इसमें कितने लेटर्स होते हैं राइट कितने लेटर्स होते हैं यू विल फाइंड देम 11 3 4 5 6 7 8 9 10 11 सो देयर विल बी माइनस 10 पावर दिस इज एज अ ट्रिक यू कैन रिमेंबर ठीक है अभी क्लियर है सबको टर्मिनोलॉजी यहां पे
क्लियर है किस टर्म का मतलब क्या है और फॉर्मूलाज क्या क्या है हमारे। तो ये फॉर्मूलाज थोड़ा चेंज भी होंगे बट हम आगे चल के बात करेंगे। दिस इज टाइप ए प्रॉब्लम, दिस इज ऑल टाइप ए प्रॉब्लम। सो लेट्स क्विकली मूव अहेड एंड लेट्स सॉल्व आवर फर्स्ट प्रॉब्लम। सो इन टूडेज क्लास वी आर गोइंग टू अंडरस्टैंड टाइप ए प्रॉब्लम्स, ओनली टाइप ए, जिसमें क्या दिया रहेगा हमें पूछा होगा, ये ग्रेविटेशनल फोर्स, दिस इज आर फोर्स नॉट इन अंडर द कंडीशन लाइक वी जस्ट कंसिडर अ बॉडी, इफ यू अप्लाई अ फोर्स हाउ मच एक्सेलरेशन इट विल गेन, देन दिस कंसिडर न्यूटन्स सेकेंड लॉ ऑफ मोशन। ओके, दिस इज न्यूटन्स सेकेंड लॉ। नाउ दीज आर द थ्री लॉज ऑफ मोशन, दीज आर द थ्री इक्वेशंस ऑफ मोशन, इक्वेशंस ऑफ मोशन हियर विल बी अप्लाइंग वन ऑफ दीज। Now, before I start, I really want to make you understand here which equation should use when, should be used when. This is the problem, this is the real problem we always face, कि इन तीनों equations में हम कब किसे use करें, ठीक है? सब जो यहाँ पे, v equal to u plus at. अगर आपको यहाँ पे s, v दिया है, final velocity, initial velocity, acceleration और time की बात की है, या फिर इन्हीं में से कोई एक unknown quantity है, then we can use this equation. जब क्वेश्चन में s गिवन होता है, डिस्टेंस, जब भी क्वेश्चन में डिस्टेंस आता है तो वी कैन नॉट यूज द फर्स्ट इक्वेशन, तब हम फर्स्ट इक्वेशन यूज नहीं कर सकते हैं। तब हमारे पास ऑप्शन क्या बचता है, s इक्वल टू यू टी प्लस हाफ ए टी स्क्वायर और v स्क्वायर इक्वल टू यू स्क्वायर प्लस टू एस, बिकॉज दोनों में यहां पे s आता है, डिस्टेंस कवर्ड आता है। बट इंपॉर्टेंट क्या है, अगर क्वेश्चन में फाइनल वेलोसिटी की बात किया है तो हम ये इक्वेशन यूज नहीं कर सकते, बिकॉज यहां पे फाइनल वेलोसिटी नहीं आती है। Actually, we can find final velocity with the help of acceleration, but this will be easier to use because यहाँ पे final velocity भी है और क्या है s भी given है, ठीक है? And similarly, third equation की अगर बात करें, अगर कहीं पे time की बात नहीं कर रहा है but distance पूछा है तो हम ये equation use करेंगे because यहाँ पे time नहीं होता है। लेकिन अगर time की बात किया और distance पूछा है तो हम second equation always use करेंगे because s and t relationship is only given in second equation. Clear है यहाँ तक? चलो लेट्स क्विकली सॉल्व आवर फर्स्ट क्वेश्चन एंड बिल्कुल समझते हैं। अब आज हम न्यूमेरिकल्स को बोलने वाले हैं कि बस ये बहुत इजी होते हैं, न्यूमेरिकल्स बहुत इजी होते हैं, ठीक है? चलो सो लेट्स स्टार्ट आवर फर्स्ट प्रॉब्लम हियर। महेंद्र एंड विराट आर सिटिंग एट अ डिस्टेंस ऑफ 1 meter फ्रॉम ईच अदर, देयर मासेस आर 75 kg एंड 80 kg रेस्पेक्टिवली, व्हाट इज द ग्रेविटेशनल फोर्स बिटवीन देम। पहले सबसे पहले अप्रोच, क्वेश्चन समझना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन में क्या गिवन है, क्या अननोन क्वांटिटीज है और क्या हमारा अप्रोच होने वाला है। मैंने ऑलरेडी आपके लिए इजी बना दिया कि हमारा ये टाइप ए क्वेश्चन है, ठीक है? तो सबसे पहले हमें क्या दिया है, तो हमें यहाँ पे डिस्टेंस दिया है, यहाँ पे हमें डिस्टेंस दिया है, तो यहाँ पे एस यूज कर रहे हैं, बट हम जब ये फॉर्मूला यूज करते हैं तो वहां पे क्या आता है, आर आता है, ठीक है? तो ये आर 1 meter डिस्टेंस। सपोज महेंद्र इज 1 person, तो वी नो दिस, ठीक है? उसके पहले मैं आपको चलो एक और इजी वे पे बता दो, पूछा क्या है यहाँ पे ग्रेविटेशनल फोर्स क्या है। तो अगर मैं सपोज यहाँ पे लिख लेता हूं ग्रेविटेशनल फोर्स का फॉर्मूला क्या होता है, जी एम वन एम टू अपॉन आर स्क्वायर। अब देखो मुझे यहाँ पे क्या क्या गिवन है, मुझे एफ तो फाइंड करना है, सबसे पहले एफ यहाँ पे फाइंड करना है, मैंने यहाँ पे एफ कर लिया, ठीक है? जी गिवन है, यस वी नो द वैल्यू ऑफ जी, कितना होता है, अभी अभी हमने बात किया 6.67 इंटू 10 टू द पावर माइनस 11, राइट है? क्लियर है हाथ पे? तो इसका यूनिट भी मैं लिख देता हूं यहां पे न्यूटन मीटर स्क्वायर पर केजी स्क्वायर, ठीक है? नाउ एम वन एम टू एन आर इज गिवन टू मी, व्हाट इज आस्क्ड, एवरीथिंग इज गिवन, जस्ट द ओनली वी हैव टू फाइंड द वैल्यू ऑफ एफ, तो विल डू दैट नाउ, गॉट इट? सो वी कैन राइट अकॉर्डिंग टू न्यूटन्स लॉ। ओके, मैं आपको फिर से बता देता हूं, ये हमने सबसे पहले क्या किया, हमने सबसे पहले फॉर्मूला लिखा है जो हमें पूछा गया है, हमें पूछा गया ग्रेविटेशनल फोर्स, हमें ये सारी चीजें नहीं गिवन थी, तो हमने ग्रेविटेशनल फोर्स का फॉर्मूला लिखा, उसमें देखा हमें क्या गिवन है, क्या गिवन है और क्या नहीं गिवन है, तो हमें सिर्फ एफ नहीं गिवन था, बाकी सब कुछ गिवन था, दैट्स वाई वी आर यूजिंग दिस। नाउ हाउ डू आई डू दिस, आई विल राइट इट वन मोर टाइम, एफ इक्वल टू जी एम वन, ओके एम वन एम टू अपॉन आर स्क्वायर, क्लियर है तक? हियर आई गेट एफ इक्वल टू जी की वैल्यू इज 6.67 इंटू 10 टू द पावर माइनस 11 इंटू 75 kg एज एम वन इंटू 80 kg एज एम टू अपॉन
R value is 1 meter. All the units are in standard form, okay, MKS. So meter, 1 meter, 1 square. And this will be force kis mein hota hai? Newton mein. So Newton. Right? Yaad rakhna, aapko unit yaad rakhna, force unit is Newton. So here I get, let's multiply this 6.67 into 75 into 80. So what do we get? Let me do the rough work here only. So if I multiply 75 into 80, I will get 8 5s are 40 and 8 7s are 42 and 6. So this is 600. So 66,000 we are getting. So I can simply write it like this: 6.67 into 10 to the power minus 11 into. Can I write 6000 as 6 into 10 to the power 3? क्यों लिख रहा है ऐसा? Because यहाँ पे 10 to the power minus 11 है, तो वो solve हो जाएगा उससे further. यहाँ पे हमें आता है सिंपली 1 आ गया यहाँ पे. ठीक है, इजी लग रहा होगा अभी अब तक, राइट? लेट्स मल्टीप्लाई 6.67 इनटू 6. सो हियर आई गेट 6 6 36 36 and 6 is 40. ओके, सो 40.02 इनटू 10 टू द पावर माइनस 11 एंड 10 टू द पावर 3. मैं आपको फिर से यहाँ पे बताते, मैं थोड़ा सा स्पेस, आप नोटबुक में जब आप कर रहे हैं तो बिल्कुल प्रॉपर तरीके से करना. यहाँ पे मैं आपको थोड़ा सा कंजेशन स्पेस बता रहे हैं. 10 टू पावर 3. अब आपको पता है बेसिस सेम होते हैं तो क्या हो जाता है, पावर ऐड हो जाती है. तो माइनस 11 प्लस 3, सॉरी ये दिस इज 10, राइट? सो 10 टू द पावर वी गेट 8, माइनस 8. हियर वी गेट माइनस 11, साइन ऑफ बिगर नंबर. सो हियर आई गेट माइनस 8. नाउ व्हाट विल आई गेट? सो एफ इक्वल टू, आई एम गोइंग टू गेट, स्टैंडर्ड फॉर्म इज दिस 4.002. मतलब एक डेसिमल ये यहां पे शिफ्ट होगा. जब यहां पे शिफ्ट होगा तो 10 का मल्टीप्लाई यहां पे हो जाएगा. सो 10 टू द पावर 1 इंटू 10 टू द पावर माइनस 8. ये कॉन्सेप्ट आपको समझना जरूरी है. मैंने 40 को 4 में डिवाइड किया है, तो 10 4 जा 40 होता है ना, तो इसलिए 10 ये यहां पे आ गया, बाहर आ गया. तो यहां पे आ जाता है 4.002. और ये पावर यहां से कम हो जाएगा माइनस 8 से, तो क्या हो जाएगा, माइनस 7. और फोर्स किस में होता है, न्यूटन. सो हियर वी गेट आवर फर्स्ट प्रॉब्लम, फर्स्ट आंसर. एंड टेल मी वेदर यू आर फाइंडिंग इट डिफिकल्ट. नो, राइट? यू विल नॉट बी फाइंडिंग डिफिकल्ट, आई एम प्रीटी श्योर. ओके, सो दिस इज द क्वेश्चन आंसर हियर. द ग्रेविटेशन, हाउ विल यू राइट द फाइनल आंसर? द ग्रेविटेशनल फोर्स बिटवीन द महेंद्र एंड विराट इज 4.002 10 टू द पावर माइनस 7 न्यूटन. इमेजिन माइनस 7 है, पावर में माइनस 7 है, मतलब अपॉन में 10 टू द पावर 7 आएगा. मतलब डिवाइड करोगे 1 करोड़ से. 10 टू द पावर 7 क्या होता है, 1 करोड़. ओके, तो समझो मतलब फोर्स की वैल्यू ना बहुत कम होने वाली है. ये फोर्स महेंद्र और विराट के बीच में जो फोर्स है ये बहुत कम होगा, बहुत कम होगा. मतलब ये कभी अपने एक दूसरे की तरफ अट्रैक्ट तो नहीं करने वाले हैं. ठीक है, अगर यही प्रॉब्लम है तो अभी इसका सेकेंड पार्ट समझते हैं. इस क्वेश्चन का सेकेंड पार्ट अब हमें समझना है. ठीक है, सेकेंड पार्ट ऑफ दिस क्वेश्चन. सो लेट्स मूव टू द सेकेंड पार्ट ऑफ दिस क्वेश्चन, एंड दैट इज दिस. इन द अबव एग्जाम्पल, एज्यूमिंग दैट द बेंच ऑन विच महेंद्र इज सिटिंग, मतलब दोनों एक ही बेंच पे बैठे हुए थे, सपोज करो. ठीक है, ये महेंद्र, ओके, एंड दिस इज विराट, ओके, इस फ्रिक्शनलेस. अगर ये बेंच फ्रिक्शनलेस हो गई तो मतलब एक दूसरे की तरफ मूव कर सकते हैं. इसके कहने का मतलब सिंपली ये है, स्टार्टिंग विद जीरो वेलोसिटी, व्हाट विल बी महेंद्र वेलोसिटी ऑफ मोशन टुवर्ड्स विराट आफ्टर 1 सेकेंड. तो अगर ये महेंद्र है, ये विराट है, तो 1 सेकेंड के बाद अगर ये जीरो वेलोसिटी स्टार्ट करे तो कितनी वेलोसिटी हो जाएगी 1 सेकेंड के बाद? विल दिस वेलोसिटी चेंज विद टाइम, क्या ये टाइम के साथ चेंज होगी और कैसे चेंज होगी? चलो अब हम ये समझते हैं, बहुत इजी बनाएंगे. आपको यहां पे लग रहा होगा वेलोसिटी फाइंड करनी, राइट? वेलोसिटी फाइंड करनी मतलब फाइनल वेलोसिटी पूछा है गाइस. स्टार्टिंग विद जीरो कहा है, ये जीरो से स्टार्ट किया है, फाइनल पूछा है, तो इनिशियल हो गया ये और ये फाइनल पूछा है हमसे. कितना इजी है, समझो इस बात को समझना. ठीक है, अब बताओ, ये बात बताओ, सबसे पहले हमें क्या गिवन, हम ये लिख लेते हैं. देखो अभी अभी हमने फाइंड किया कि फोर्स क्या है दोनों के बीच में, क्या है, 4.002 इंटू 10 टू द पावर माइनस 10 न्यूटन. हमारा महेंद्र मास जिसे हमने M1 किया था वो कितना था, 75 kg यहां पे, राइट? मैं यहां पे M लिख रहा हूं, मतलब महेंद्र. ठीक है, यहां पे ध्यान देना. नाउ विराट का मास तो हमें पता ही था कितना है. अब समझो, देखो मुझे जानना है कि वेलोसिटी फाइंड करना है. वेलोसिटी फाइंड करने का एक तरीका ये है
कि a इक्वल टू वी वन माइनस वी टू अपॉन टी। अब समझो, बिल्कुल ध्यान से सुनना, ठीक है। इस इक्वेशन में ये एक्सेलेरेशन कहलाता है चेंज इन वेलोसिटी, इनिशियल फाइनल अपॉन टी। बट इस क्वेश्चन में हमें यहां पे अगर ध्यान दो अच्छे से, अगर किसी के माइंड में ये क्वेश्चन इक्वेशन आता है यूज करने का, वो रॉन्ग हो जाएगा। बिकॉज यहाँ पे इनिशियल क्या है, जीरो है, फाइनल तो हमें पता नहीं है, तो जीरो माइनस वी टू और ए भी नहीं पता है, तो दो अननोन क्वांटिटी हो जाएंगी यहाँ पे, तो हम ये फॉर्मूला यूज नहीं कर सकते हैं। दूसरा फॉर्मूला क्या है हमारे पास यूज करने के लिए, कि हम न्यूटन इक्वेशन का न्यूटन फर्स्ट इक्वेशन यूज करें, दैट इज वी इक्वल टू यू प्लस ए टी। अब देखो यहां से ध्यान सुना, हमें वी फाइंड करना है, यू पता है कि जीरो है, ए नहीं पता है और टी हमें पता है, टाइम पता है यहाँ पे, राइट, यहाँ पे टाइम हमें पता है। तो अब बताओ अगर हम सिर्फ ए फाइंड कर लेते हैं, यहां से हमें ए फाइंड करना मुश्किल था बिकॉज यहाँ पे ए भी अननोन था, वी टू भी अननोन था, फाइनल भी अननोन था, यहाँ पे सिर्फ ए को फाइंड करना है। तो दूसरा तरीका क्या है हमारे पास ए को फाइंड करने का, और वो तरीका ये है कि अगर हम न्यूटन का न्यूटन सेकेंड लॉ यूज कर लें, न्यूटन सेकेंड लॉ। वो देखो याद होगा आपको क्या होता है बच्चों, न्यूटन सेकेंड लॉ, न्यूटन सेकेंड लॉ ध्यान से सुनो, बहुत इंपॉर्टेंट है। वो क्या होता था, एफ इक्वल टू एम ए, अगर किसी ऑब्जेक्ट पे फोर्स लगाए तो उसका रिजल्ट एक्सेलेरेशन में आता है। तो ये हमारा यहां से ए क्या मिल जाएगा हमें, ये ए हो जाएगा एफ अपॉन एम। एम किसका होगा, हमें पूछा महेंद्र का ना, महेंद्र का कितना वेलोसिटी है, तो मतलब किसका एक्सेलेरेशन फाइंड करना होगा, महेंद्र का। तो एफ तो हमें पता है 4.0, सेम फोर्स ही लगेगा उनके ऊपर, राइट, ये। और जो m है हमें पता है 75 kg है महेंद्र का, तो यहां से हमें a मिल जाता है। इसे अगर आप डिवाइड करो 4.002 डिवाइडेड बाय 75, वी गेट, आप ये कैलकुलेट कर सकते हो, 5.34 इंटू 10 टू द पावर माइनस 9 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। तो यहां से हमें a मिलता है दिस, ये हमें यहां से a मिल गया। अब हमें ये पता है, ए मिल गया, टी पता था, यू पता था, वी फाइंड करना था। देखो कितना इजी हो गया, मैं बोल रहा था यू आर गोना लव द न्यूमेरिकल्स, राइट, यू गाइस आर गोइंग टू लव दिस, ओके। सो हियर वी हैव वी इक्वल टू यू प्लस ए टी। आप इसे थोड़ा प्रॉपरली तरीके से लिखना, ठीक है, मैं आपको समझाने के लिए यहाँ पे आपको बहुत सारे टर्म्स लिख के समझा रहा हूँ कि क्या यूज कर सकते हैं क्या नहीं कर सकते, बिकॉज अप्रोच समझना जरूरी है। जब आप नोटबुक में लिखते तो आप प्रॉपर लिख सकते हैं। तो यहाँ पे हियर वी गेट v इक्वल टू यू प्लस ए टी, वी हैव टू फाइंड आउट, यू क्या था हमारा इनिशियल, जीरो था, जीरो से स्टार्ट किया था, ये देखो क्वेश्चन पढ़ो, जीरो वेलोसिटी, तो जीरो से स्टार्ट किया, a हमने फाइंड कर लिया 5.34 इंटू 10 टू द पावर माइनस 9 एंड टाइम इज 1 सेकेंड। देखो यहाँ पे 1 सेकेंड के बाद पूछा तो 1 आ गया, तो v इक्वल टू वी गेट 5.34 इंटू 10 टू द पावर माइनस 9 मीटर पर सेकेंड। V का यूनिट कैसे आ रहा है मैं आपको फिर से बता देता हूं, यहां पे A का यूनिट है मीटर पर सेकेंड स्क्वायर और हमारा टाइम का यूनिट था सेकेंड, तो ये एक सेकेंड से एक सेकेंड कैंसिल और वेलोसिटी की यूनिट आ जाती है मीटर पर सेकेंड। ये देखो ये मीटर पर सेकेंड बचा यहां पे, राइट, तो ये आ गया वेलोसिटी। तो मतलब कि महेंद्र की वेलोसिटी एक सेकेंड के बाद कितनी हो जाएगी, 5.34 10 टू द पावर माइनस 9 मीटर पर सेकेंड। अब आप देख सकते हैं यहां पे सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या है, यहाँ पे पावर माइनस में है, माइनस 9 मतलब बहुत कम होता है, ये वेलोसिटी बहुत कम होती है, मतलब कि महेंद्र विराट की तरफ चलो इस वेलोसिटी से मूव करेगा बट वो ऑलमोस्ट लाइक निग्लिजिबल लगेगा ही नहीं कि आपको मूव कर रहा है। सो महेंद्र की जो पोजीशन है वो क्या रहेगी, कॉन्स्टेंट ही रहेगी, वो सेम रहेगी, वो चेंज इतना होता हुआ दिखाई नहीं देगा। नाउ अगर आपको ये समझ में आ गया है अच्छे से, मुझे लगता है आपको आ गया समझ में, अभी मैं इसका एक थर्ड पार्ट करते हैं, इसका एक थर्ड कंडीशन भी है कि अगर ऐसा हो तो क्या हो सकता है। अब हम वो थर्ड कंडीशन भी जल्दी से कर लेते हैं और बहुत अच्छे से समझते हैं, ठीक है। अब समझो, बहुत इंपॉर्टेंट है, यहां पे बहुत ध्यान से सुनना, ये बोला है एज्यूमिंग द एक्सेलेरेशन इन एग्जांपल टू, हमने एक्सेलेरेशन फाइंड कर लिया, यस, अब रिमेन कॉन्स्टेंट, मतलब एक्सेलेरेशन सेम रहता है, ठीक है, मतलब कि सेम वेलोसिटी, चेंज इन वेलोसिटी, एक्सेलेरेशन क्या होता है, चेंज इन वेलोसिटी पर यूनिट टाइम, तो वो चेंज इन वेलोसिटी कांस्टेंट है, मतलब सेम इस वेलोसिटी चेंज से जा रहा है, चेंज से। हाउ लॉन्ग विल महेंद्र टेक टू मूव 1 सेंटीमीटर टुवर्ड्स विराट,
अब इसे समझो कि यहां पे वेलोसिटी का चेंज दे दिया, अब हमें डिस्टेंस दे रहा है, यहां पे एक सेंटीमीटर मूव करने में कितना टाइम लगेगा। ओके, दिस इज अ क्वेश्चन एंड बहुत इजी, मेरे ख्याल से बहुत ही, अगर आपको लग रहा है कि कैसे करेंगे इसे समझ में नहीं आ रहा है, आई एम गोना शो यू दैट एंड यू गोना लव दैट। ओके, सो लेट्स डू दिस। नाउ इन दिस क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, थोड़ा सा ट्रिकी लग सकता है, ठीक है, लेकिन हम इसी ऐसे समझेंगे कि हमें बहुत इजी लगे। समझो, अभी अभी हमने फाइंड किया a इक्वल टू क्या है हमारा, एक्सेलरेशन फाइंड किया 5.34 इनटू 10 टू पावर माइनस 9 मीटर पर सेकंड स्क्वायर एंड दैट इज आवर फाइनल वेलोसिटी आल्सो। इन दिस क्वेश्चन वी आर गिवन 1 सेंटीमीटर टुवर्ड्स विराट, इट मूव्स 1 सेंटीमीटर टुवर्ड्स विराट, मतलब कि कितना दिए, क्या दिया हमें, डिस्टेंस कवर, कितना डिस्टेंस कवर किया 1 सेंटीमीटर। स्टैंडर्ड यूनिट में अगर लिखे हम इसे तो 1 इंटू 1 अपॉन 10 1 बाय 100 मीटर, ठीक है, इनिशियल वॉज गिवेन एज 0। व्हाट डू वी हैव टू फाइंड, हाउ लॉन्ग, कितना टाइम लगता है इसे विराट तक पहुंचने में, महेंद्र को विराट तक पहुंचना है तो कितना टाइम लगेगा, गॉट इट, ठीक है, अगर एक सेंटीमीटर कवर करेगा तो कितना टाइम लगेगा। अब हमारे पास 3 ऑप्शंस हैं, मैं आपको तीनों समझाते हैं, भले मैं डायरेक्टली बता सकता हूं लेकिन आपको यहां पे अप्रोच समझना बहुत जरूरी है। टाइम फाइंड करना है, हमारे पास एक इक्वेशन होता है वी इक्वल टू यू प्लस ए टी, इस इक्वेशन में हमें यू नहीं गिवन है, ए नहीं गिवन है, वी नहीं गिवन, वी भी गिवन है और ए भी गिवन है, बट यहां पे हमारा ये इक्वेशन हम यूज कर सकते हैं क्या, नहीं हम नहीं कर सकते, बिकॉज हमें यहां पे क्या गिवन था, एस गिवन था, हमें यहां पे एस गिवन था और हमें यहां पे इस इक्वेशन में एस कहीं से नहीं दिखता है तो हम इसे यूज नहीं कर सकते। सेकेंड इक्वेशन इज गिवन टू अस, एस इक्वल टू यू टी प्लस हाफ ए टी स्क्वायर, चांसेस है हम इसे यूज कर सकते हैं बिकॉज यहां पे टी भी फाइंड करना है और हमें ये सारी वैल्यूज पता है। थर्ड इक्वेशन वी कैन नॉट यूज सिंपली, डायरेक्टली आई एम सेइंग कैन नॉट यूज बिकॉज यहाँ पे टी का जिक्र कहीं पे भी नहीं है तो इसे हम डायरेक्टली यूज नहीं कर सकते हैं। क्लियर है, आप समझो कैसे करना है। सबसे पहले हम लिखेंगे फ्रॉम न्यूटन्स सेकेंड लॉ, न्यूटन्स इक्वेशन ऑफ मोशन, ओके, और सिंपली वी कैन राइट एस इक्वल टू यू टी प्लस हाफ ए टी स्क्वायर। समझो, यहां पर सिंपली पुट करते हैं सारी वैल्यूज जो हमें गिवन है, ठीक है, 1/100 इक्वल टू यू, 0 इंटू टी हमें फाइंड करना है प्लस हाफ। यहां पे एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट मैं आज जो आपको समझाना चाहता हूं, यहां पे देखो एक वैल्यू 100 में है, दूसरा 2 में है और यहां पे 5.34 है। अगर समझो इसे मैं 5.34 को 100 से डिवाइड करूं तो एक और पॉइंट में डेसिमल में वैल्यूज आएंगी, और या फिर 2 से करूं तो फिर भी डेसिमल में वैल्यूज आएंगी। फिर उसका अगर हमें टी स्क्वायर, यहां पे देखो टी स्क्वायर में हमें स्क्वायर रूट फाइंड करना होगा, और अगर डेसिमल में वैल्यूज आए उनका स्क्वायर रूट फाइंड करना काफी डिफिकल्ट होता है। इवन वी कैन, आई एम नॉट सेइंग कि वी कैन नॉट, वी कैन, बट वी कैन मेक इट इजियर, डेफिनेटली वी कैन मेक इट इजियर इफ वी कैन राउंड ऑफ दिस नंबर। 5.34 कैन बी राउंडेड ऑफ टू 5, इसे हम राउंड ऑफ कर सकते हैं 5 में, और वो अगर हम यूज करें तो ये थोड़ा इजी हो जाएगा हमारे लिए बिकॉज डिवाइड करना इजी हो जाएगा। तो दैट्स व्हाट आई एम गोइंग टू डू हियर इज आई एम राउंडिंग इट ऑफ टू 5 एंड आई एम राइटिंग इट लाइक दिस एंड हियर आई गेट टी स्क्वायर एट द एंड जो हमें फाइंड करना है। 0 इंटू टी विल गिव मी 0 कंप्लीटली एंड दिस 1/100 आई एम गोना कीप इट लाइक दिस 1/100 दिस लेस 2 डिवाइड में यहाँ पे, तो ये जाएगा अगर इधर ट्रांसफर होके तो किस में जाएगा, मल्टीप्लीकेशन में, ये आ गया 2 हमारा मल्टीप्लीकेशन में। 5 इंटू 10 टू पावर माइनस 9 मल्टीप्लीकेशन में है तो ये आएंगे हमारे डिवीजन में, सो 5 इंटू 10 टू पावर माइनस 9 इक्वल टू टी स्क्वायर। सिंपल है, काफी इजी लग रहा होगा। अब मैं क्या करता हूं, इसे मैं डिवाइड कर देता हूं, 2 वन जा 2 एंड 50 टू जा 100, सो एंड दिस 10 टू द पावर माइनस 9 को ऊपर ले जाएंगे, कैसे समझो, यहां पे a टू द पावर माइनस m क्या होता था हमारा 1 अपॉन a टू द पावर m, और अगर मैं यहां पे इसे 1 अपॉन a टू द पावर m लिखेंगे तो ये क्या हो जाएगा, a टू द पावर ऊपर में चला जाएगा बिकॉज ये अपॉन के अपॉन में है, तो ये आप जब सॉल्व करोगे आपको इजी लगेगा, ठीक है। तो हियर आई गेट 10 टू द पावर 9 देयरफॉर डिवाइडेड बाय, ये ऊपर जा चुका है, एंड हियर आई गेट 50, दिस 50 इंटू 5 विल गिव मी 250, दिस विल गिव मी 250 एंड दिस इज टी स्क्वायर।
काफी इजी लग रहा होगा अभी तक आपको, राइट? नाउ हमें कैलकुलेशन में बहुत अच्छा होना रहता है अगर जब भी कोई न्यूमेरिकल्स करते हैं। तो यहां पे 10 टू द पावर 9 है और यहां पे 250 है अपॉन में। तो अगर 10 टू पावर 9 को आई कैन राइट 1000, थ्री जीरोस बाहर ले लिए, ऐसे समझो 10 टू द पावर 9 से थ्री जीरोस बाहर ले लिए तो अंदर कितने बचेंगे, 10 टू द पावर 6, ठीक है, अपॉन 250। क्यों लिया मैंने थ्री जीरोस ही क्यों लिए, बिकॉज मुझे पता है 250 का मल्टीपल 1000 होता है। कैसे होता है अभी आप समझ जाओगे, 250 टू 4 जा 1000, तो यहां पे कितना हो जाएगा ये 4 टाइम्स। सो हियर वी देयरफॉर वी गेट 4 इनटू 10 टू द पावर 6 इक्वल टू टी स्क्वायर। अब इसका स्क्वायर रूट लेंगे, आपको लग रहा हो स्क्वायर रूट काफी डिफिकल्ट लगेगा, राइट? नो बिल्कुल नहीं है, आप ट्रस्ट मी यू आर गोइंग टू लव दिस। ओके, 2 का स्क्वायर रूट क्या होता है, 4 का स्क्वायर रूट, आई एम सॉरी, 4 का स्क्वायर रूट 2 होता है, 10 टू द पावर 6 है, उसका स्क्वायर रूट क्या हो जाएगा, उसका हाफ हो जाएगा, उसका सॉरी उसका 6 पावर में तो उसकी हाफ पावर हो जाएगी, दैट इज 3। सो हियर आई विल गेट 2 इंटू 10 टू पावर 3 इक्वल टू टी, और यू कैन राइट टाइम इज 2000 सेकेंड्स। 2000 सेकेंड्स, व्हाट डज इट मीन, इट मीन्स महेंद्र विल टेक 2000 सेकेंड्स और 2 इंटू 10 टू पावर 3 सेकेंड्स टू मूव टूवर्ड्स विराट। ओके, महेंद्र विल टेक 2000 सेकेंड्स टू मूव टूवर्ड्स विराट, एंड आई होप यू वुड हैव फाउंड इट इजियर, एंड दैट्स हाउ वी सॉल्व ऑल अदर न्यूमेरिकल्स। व्हाट वी डू स्टेप्स, लेट्स रिवाइज इट क्विकली। वी राइट गिवन, क्या गिवन है, पहले तो हम सबसे पहले क्वेश्चन को 2 बार एटलीस्ट पढ़ना, यही मेरा फंडा है, 2 बार एटलीस्ट पढ़ना है, बिकॉज उसमें हमें पता चलता है कि क्या गिवन है, क्या नोन क्वांटिटीज है और क्या फाइंड करना है, ठीक है, ठीक है, क्या नोन क्या फाइंड करना है। नाउ वी राइट गिवन पार्ट फर्स्ट, हमने सबसे पहले गिवन लिखा, बहुत अच्छे से सारी वैल्यूज लिख ली हमने जिससे कोई भी एरर के चांसेस ना रहे। नेक्स्ट टू फाइंड, हमें फाइंड क्या करना है, थर्ड जो फाइंड करना है वो किस फॉर्मूले में फिट होता है, किस फॉर्मूले में वो आता है, और क्या उस फॉर्मूले में जब हम यूज करने वाले हैं तो क्या उस फॉर्मूले में एक्सेप्ट दैट क्वांटिटी डू वी हैव ऑल अदर वैल्यूज एंड इफ वी हैव ऑल अदर वैल्यूज देन वी गो विद दैट फॉर्मूला, और हम सारी वैल्यूज पुट करके सॉल्व करते हैं एंड वी गेट द फाइनल आंसर, and that's how we solve any other numerical problems either in physics or maths. The concept is always same, the only thing matter is here approach, how do we understand the problem. And with that note, I have a few questions for you all, like to increase your practice as homework. So I want you all to solve these 3 problems and let me know the answers in the comment section. Okay, please write your answer there, or you can directly send me privately on a private chat. Clear hai sabhi ko? Thank you so much guys, I hope you loved learning, and in the next videos we'll solve more numericals, and you, trust me, you are gonna love them. Okay, you at the end of this chapter you will find numericals amazing, easier for you, or interesting. Okay, thank you so much guys.